हेलो दोस्तों, मैं गुरु इलेक्ट्रॉनिक्स से। दोस्तों आज फिर मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। आज हमारे पास LG का फ्लैट्रॉन 15 इंची टीवी आया हुआ है दोस्तों, जिसमें कस्टमर का कहना है कि इसके अंदर आवाज़ आ रही है लेकिन वीडियो नहीं आ रही है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसको एक बार चला के देख लेते हैं। तो दोस्तों जब तक मैं इसको चलाता हूँ, जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले देखें। चलिए दोस्तों इसे चला के देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने इसका प्लग लगा देते हैं इसमें। ये देखिए, आइए अब इसे चला के देखते हैं दोस्तों। हमका सतयुगी औरत देखिए दोस्तों, इसके अंदर ऑडियो आ रही है, आवाज़ सुनिए इसकी। ये देखिए, मगर दोस्तों इसमें वीडियो नहीं आ रही है। चलिए दोस्तों इसे खोल के और इसको ठीक करते हैं, आपको बताते हैं कि इसकी प्रॉब्लम क्या है और इसको कैसे ठीक करें। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहें। देखिए दोस्तों, इसको हमने खोल लिया है और ये हमारी किट है। अब किट के अंदर दोस्तों प्रॉब्लम कहाँ होगी, जो हमारी 110 की दोस्तों सप्लाई होगी ना, उसकी सप्लाई उसको पहले चेक करेंगे 110 की सप्लाई बन रही है या नहीं बन रही है। तो दोस्तों वैसे तो सप्लाई बन रही होगी। अगर 110 की सप्लाई बन रही है तो बनने के बावजूद भी ये EST है हमारी दोस्तों, ये EST पे सप्लाई इसकी 110 की नहीं जा रही होगी। इसी वजह से इसमें वीडियो नहीं आ रही है और सिर्फ ऑडियो आ रही है। तो चलिए दोस्तों इसको चेक करते हैं और चेक करके अभी आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों, प्लेट हमने पलट ली है। आइए अब इसको चला के देखते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें इंडिकेटर यहाँ पे देखिए, इंडिकेटर हमारा आ चुका है और दोस्तों हमारा ये टीवी ऑन हो गया है। यहाँ देखिएगा इंडिकेटर है, ये देखिए जल रहा है। और आपको भी सप्लाइयाँ भी दिखाता हूँ इसको। ये देखिए यहाँ पे 600 DC वोल्ट पे कर देता हूँ मैं और इसको ग्राउंड पे लगा देता हूँ। यहाँ चेक करते हैं। देखिए यहाँ पे 131 वोल्ट तो समथिंग बन रहे हैं और यहाँ से होते हुए दोस्तों ये देखिए यहाँ पे भी बन रहे हैं। और दोस्तों ये EST के पास भी हमारी वोल्टेज आ रही है और हमारे व्यू पे भी दोस्तों वोल्टेज आ रही है। ट्रांजिस्टर जो होता है हमारा, उस पर भी दोस्तों वोल्टेज पूरी आ रही है। अब दोस्तों क्या चेक करना है इसके अंदर, अब हमें चेक करना है एक रेजिस्टेंस। देखिए दोस्तों, यहाँ से यहाँ जाती है, यहाँ वोल्टेज आ रही है। अब ये प्रिंट पकड़ते हमें जो हमारा ड्राइवर होता है दोस्तों, यहाँ पे यहाँ देखिए, यहाँ भी वोल्टेज आ रही है दोस्तों इस रेजिस्टेंस पे। अब ये रेजिस्टेंस दोस्तों आउटपुट निकालती है। अभी देखिए यहाँ पे आउटपुट नहीं निकाल रही है। अब आउटपुट क्यों नहीं निकाल रही है, इसका रीज़न तो दोस्तों जब अभी हम ड्राइवर को चेक करेंगे ना, कहीं हमारा ड्राइवर भी ख़राब हो सकता है, ये रेजिस्टेंस भी ख़राब हो सकती है और दोस्तों यहाँ पे तो कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो देखिए यहाँ पे हमारे वोल्टेज बन रहे हैं। दोबारा दिखा देता हूँ मैं आपको, क्योंकि EST का वो एरिया जो है वो ठीक है। अब हमारा जब तक इसमें क्या दोस्तों प्रॉब्लम क्या है, इसमें हमारी EST नहीं बन रही है। जब तक EST ऑन नहीं होगी तब तक हमारी स्क्रीन नहीं आएगी। ये देखिए। तो चलिए दोस्तों इसको पहले यहाँ से प्लग निकाल लेंगे और अब इसको हम क्या करेंगे, कंटिन्यूटी पर रखेंगे दोस्तों। कंटिन्यूटी पर रखने के बाद
सीधे दोस्तों ये चेक करते हैं कि हमारा ड्राइवर कंटिन्यूटी पे बीप बजेगा इसमें दोस्तों। जैसे ये बजता है ना हमारा, देखिए ये बीप बज रहा है, ये बीप बजेगा दोस्तों इसमें। ये देखिए दोस्तों हमारा ये बीप नहीं बज रहा है इस पर। और चलो इस पर देख लेते हैं एक बार, ग्राउंड वाले पे। इस पे देखिए दोस्तों हमारा बीप बज रहा है और यहाँ बीप नहीं बज रहा है। अब क्या करेंगे हम दोस्तों, सबसे पहले ना इसका ड्राइवर निकालेंगे। ड्राइवर निकाल के चेक करेंगे कि प्रॉब्लम क्या है। तो चलिए दोस्तों इसका ड्राइवर निकाल लेते हैं। आपके सामने इसका ड्राइवर निकालेंगे, ड्राइवर को चेक भी करेंगे, बाहर निकाल के भी चेक करेंगे, फिर आपको बताते हैं दूसरा ड्राइवर लगाना है या क्या करना है। तो दोस्तों वीडियो को खींचने की बजाय उसको क्या प्रॉब्लम में है उसकी, मैं वहाँ तक जाता हूँ दोस्तों। इधर उधर बातें घुमाने की कोई फ़ायदा नहीं है, किसी का वक्त नहीं ख़राब करो। देखिए दोस्तों हमने इसका ड्राइवर निकाल लिया बाहर, और दोस्तों इसको कंटिन्यूटी पर रख के एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। दोस्तों ये ड्राइवर ख़राब ही है। आइए दोस्तों अब ये रेजिस्टेंस भी चेक कर लेते हैं एक बार। और ये रेजिस्टेंस भी दोस्तों ख़राब हो चुकी है। आइए दोस्तों दोनों, ये एक रेजिस्टेंस और ये ड्राइवर, दोनों चीज़ हमें चेंज करनी है। चेंज करके फिर आपको अपने EST ऑन करके दिखाते हैं हम आपको। देखिए दोस्तों मेरी रेजिस्टेंस निकाल के ये देखिए, और यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लगा दी है, ये देखिए यहाँ पे। चलिए अब इसकी सप्लाई देख लेते हैं एक बार, ये रेजिस्टेंस सप्लाई आउटपुट निकालती है या नहीं निकालती है। दोस्तों ये हमने लगा दिया है तार, तो देखिए यहाँ पर हमारा इंडिकेटर भी जल चुका है। और हमारी देखते हैं सप्लाई कितनी आती है। मल्टीमीटर में देखिएगा, देखिए यहाँ पर तो वोल्टेज आ ही रहे थे हमारे। और दोस्तों यहाँ देखिए, यहाँ भी वोल्टेज ड्राइवर की पिन पे वोल्टेज आ चुके हैं। चलिए दोस्तों अब ड्राइवर भी लगा देते हैं, और ड्राइवर लगा के सेट आपको चालू करके दिखाते हैं। देखिए दोस्तों अब हमने ड्राइवर लगा दिया है, और दोस्तों हमारा ड्राइवर क्या है, इसमें ड्राइवर ठीक निकला है और ये रेजिस्टेंस ही हमारी ख़राब निकली है। तो हमने दोस्तों रेजिस्टेंस बदल दी है। ड्राइवर हमारा यही वाला है इसका, क्योंकि ड्राइवर ख़राब नहीं निकला है। तो देखिए सेट ऑन करता हूँ मैं। ये देखिए इस पर सैंतीस 38 वोल्ट दोस्तों बन रहे हैं। देखिए दोस्तों हमारे 37-38 वोल्ट दोस्तों बन चुके हैं। तो हमारा EST ऑन हो चुकी है, और दोस्तों टीवी भी हमारा चालू हो गया है। चलिए मैं आपको पैक करके और फिर उसके बाद आपको स्क्रीन दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों मैंने ड्राइवर इसका वाला ही लगाया है, दूसरा नहीं लगाया है। ये देखिए चलिए दोस्तों इसकी फिटिंग कर देते हैं। फिट करके आपको मैं टीवी
चला के आगे से दिखाता हूँ स्क्रीन वगैरह। देखिए दोस्तों, प्लग लगा देते हैं और टीवी को ऑन कर देते हैं। अब देखते हैं हमारा टीवी चालू हुआ है नहीं हुआ दोस्तों। इसके गुनाहों की लिस्ट देखिए दोस्तों, इसे पढ़ते पढ़ते इंसान बूढ़ा हो जाए लेकिन इसके गुनाह खत्म ना हो। दोस्तों टीवी हमारा फर्स्ट अदालत क्लास से मेरी ओके हो गुजारिश चुका है है। कि वक्त बर्बाद ना करके तो देखिए, इसे फांसी के फंदे पर लटका दिया जाए। That's all, Your Honor। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको ज़रा सी भी अच्छी लगे नाम शैतान सिंह तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरा शैतान सिंह सवाल का सीधा हमारा भी सीधा दोस्तों मनोबल बढ़ता रहे। टेढ़ा आदमी सीधा जवाब कैसे चलिए दोस्तों, देगा वीडियो साहब? देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अब अगर चोर से कहा जाए कि वो तिजोरी